वो तरीके जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको किसी भी भर्ती के लिए 5 किलोमीटर की रनिंग कैसे करवाते हैं, कितना टाइम दिया जाता है, रनिंग रोड पर होती है या ग्राउंड पर, रनिंग करते समय किन बातों का ध्यान रखें, इन सब के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, सबसे पहले आपका डॉक्यूमेंटेशन किया जाता है। इसके बाद आपको चेस्ट नंबर दे दिया जाता है और आपका 200 से 250 लड़कों का बैच बना दिया जाता है। फिर आपको स्टार्टिंग लाइन पर ले जाया जाता है। वहाँ पर फौजी आपको रनिंग रूट, टोकन और रनिंग टाइम के बारे में अच्छी तरह से बताते हैं। जैसे ही फौजी गो बोलता है, वहाँ से आपकी 5 किलोमीटर रनिंग स्टार्ट हो जाती है, जिसको पूरा करने के लिए आपको 24 मिनट का टाइम दिया जाता है। अब आपको यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा चौकन्ना रहना है और दिमाग से काम लेना होता है, क्योंकि जैसे ही फौजी गो बोलता है तो 200 से 250 बच्चे एक साथ रनिंग स्टार्ट करते हैं। इसी बीच बहुत से बच्चे गिर जाते हैं और चोटें भी लग जाती हैं, तो आप शुरू के 300 से 400 मीटर गिरने से बचें। ये रनिंग रोड पर ही करवाई जाती है। बहुत कम चांस होते हैं कि आपकी रनिंग ग्राउंड में हो। रनिंग के बीच बीच में आपको टोकन दिए जाते हैं, जो आपको रनिंग होने पर चेक किए जाते हैं। अगर कोई लड़का रनिंग पूरी कर लेता है और जैसा फौजी ने बताया था उस हिसाब से उसके पास टोकन नहीं होते, तो उसको फेल कर दिया जाता है। इसलिए टोकन लेना बहुत ज़रूरी होता है। तो आप फौजी की बातों को ध्यान से सुने, वो क्या बता रहा है। अब बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जो गो बोलते ही पूरी जान लगाकर भागने लगते हैं, इससे वो जल्दी थक जाते हैं और बीच में ही रुक जाते हैं। इसलिए आप शुरू में मीडियम पेस रखें। अगर ज़्यादा स्लो हो गए तो आप पीछे रह जाओगे और रनिंग कंप्लीट नहीं कर पाओगे। इसलिए आप शुरू में मीडियम पेस रखें और धीरे धीरे अपनी पेस को बढ़ाते जाएं। अगर आप तैयारी करके जाते हैं तो आप आसानी से 20 से 22 मिनट के बीच आपकी रनिंग कंप्लीट कर दोगे। धन्यवाद।